नमस्कार, मैं राहुल बिंद फार्मासिस्ट। आप सभी का आरबी फार्मेसी में स्वागत है। आज हम बात करेंगे कैप्ड्रिल डी कैप्सूल के बारे में, जिसको इंटास फार्मा के द्वारा बनाई जाती है, जिसमें डाइफेनहाइड्रामिन 25 मिलीग्राम दिया गया है। आज इसके यूज की बात करें तो एलर्जी, खांसी, सर्दी, जुखाम, कफ, नाक बहना आदि में उपयोग होता है। इसे डॉक्टर के सलाह के अनुसार इसे सुबह, शाम, दोपहर ले सकते हैं। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं: चक्कर आना, सुस्ती, मुंह में सूखापन। अगर ऐसे लक्षण दिखते हैं तो डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।